الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ادلك على تجاره قلت بلى يا رسول الله فقال سل بينهم اذا تفاسدوا وقرب بينهم اذا تباعدوا او كما قال عليه الصلاه والسلام. محترم سامعین, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نہایت اہم اور جامع حدیث ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے, جس حدیث کے راوی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے خادم خاص ہیں. پہلے صحابی کے بارے میں ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ صحابی جو ہیں ان کو لقب ہے خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی وجہ کیا ہے؟ جب نبی علیہ السلام مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو تقریباً بہت سارے لوگ نبی علیہ السلام کی خدمت میں لا کر کے اپنی ضرورت کی چیزیں پیش کرتے تھے, لیکن انس ابن مالک کی جو ماں ہیں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا, یہ بڑی پریشان تھیں. ان کی پریشانی کی کئی وجہ تھی. ایک تو یہ کہ یہ مسلمان ہو گئی تھیں لیکن شوہر ان کا کافر تھا, مالک جو تھے وہ کافر تھے, بیوی مسلمان اور شوہر جو ہے کافر. انہوں نے اپنے شوہر کو بہت ہی سمجھا بجھا کر کے ایمان لانے کی دعوت دی, لیکن بہرحال کسی بھی صورت سے وہ راضی نہ ہوئے. تو یہ ام سلیم یا ام انس جو ہیں, انس بن مالک کی ماں, اپنے بیٹے انس چھوٹے سے تھے برابر ان کو دین کی تعلیم دیتی رہتی تھیں. چھوٹے سے بچے ہیں, 10 سال کی بھی مشکل سی عمر ہے, لیکن خوب پڑھاتی رہتی تھیں کہ یہ بچہ ہمارا ایمان پر قائم رہے اور دین سکھاتی تھیں. ایک دن ان کے باپ باہر سے آئے انس کے, تو دیکھا کہ ان کی ماں ان کو دین کی تعلیم دے رہی تھی, تو ان کے باپ مالک نے کہا لا تفسدی علی ابنی, تم تو برباد ہو گئی لیکن خبردار میرے بیٹے کو بے دین نہیں بنانا. بہرحال کافی عرصے تک معاملہ چل رہا تھا. ان کے باپ ناراض ہو کر کے, بیوی سے ناراض ہو کر کے گھر سے باہر چلے گئے, شام کی طرف جا رہے تھے. راستے میں ڈاکوؤں نے ان کو پکڑ کر کے قتل کر دیا, کفر ہی کی حالت میں وہ قتل کر دیے گئے. اب حضرت انس یتیم ہو گئے اور ان کی ماں بیوہ ہو گئیں. نبی علیہ السلام جب ہجرت کر کے آئے تو وہ حضرت انس کی ماں نے پکڑا اور سیدھے لے کر کے اپنے بچے انس کو نبی علیہ السلام کی خدمت میں لے جا کر کے پیش کیا اور کہنے کی یا رسول اللہ ان ابنی ہذا, اللہ یہ ہے یا رسول اللہ, ان ابنی ہذا, میرا یہ بیٹا بہت ہی ذہین ہے, بہت اس کا دماغ چلتا ہے. انہوں نے دین کی دعوت دیتے ہوئے سمجھ لیا تھا کہ بچہ بڑا ذہین فتین ذکی اور تیز ہے, بڑا اس کا دماغ کام کرتا ہے, تو میں چاہتی ہوں کہ اپنے اس ہونہار بیٹے کو آپ کی خدمت کے لیے وقف کر دوں, آپ جیسے چاہیں بچے کو استعمال کریں, یہ بچہ آج میں نے آپ کو کے لیے وقف کر دیا, آپ کو ہبہ اور گفٹ میں دے دیا. اس وقت سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کی خدمت کرتے رہے تا دم حیات, جب تک نبی علیہ السلام دنیا میں موجود تھے, برابر مسلسل 10 سال انہوں نے نبی علیہ السلام کی خدمت کیا. اور خدمت کرنے کے بعد کس نتیجے پر پہنچے؟ صحیح بخاری کی روایت کہتے ہیں اے لوگو, 10 سال میں نے نبی علیہ السلام کی خدمت کیا لیکن پوری 10 سال میں کبھی ایک مرتبہ بھی اللہ کے رسول نے مجھے جھڑکی نہیں دی. آپ کے اخلاق اتنے عالی تھے, کہتے ہیں اللہ کی قسم پورے 10 سال میں
कभी नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे डांट और फटकार नहीं की। अगर मैंने कोई काम किया तो आपने ये नहीं कहा कि तुमने क्यों किया, और अगर मैंने कोई काम छोड़ दिया तो आप ये भी कहने कभी नहीं कहे कि आप तुमने क्यों नहीं किया। ये नबी अलैहिस्सलाम की अखलाक हसना की बहुत बड़ी गवाही और शहादत है। यही अनस इब्न मालिक जो खादिम रसूल हैं कहती, एक दिन नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अला अदुल्लुका अला तिजारतिन, ए अनस क्या मैं तुम्हें एक बड़ी अजीम तरीन तिजारत के बारे में बताऊं, निशानदेही करूं कि वो सबसे बड़ी और बड़ी कामयाब फायदेमंद तिजारत है। हर आदमी तो यही सुनेगा जब कहा जाए भाई आप तिजारत करेंगे तो ये भाई, अब वो भी सोचते हैं पता नहीं अल्लाह के रसूल जानवर की तिजारत बताएंगे कि माल की, रियल इस्टेट, या आज तो रियल इस्टेट का दौर है ना भाई, पता नहीं किस चीज के कारोबार के बारे में बताएंगे। अला अदुल्लुका अला तिजारत, आपने नहीं फरमाया क्या मैं तुम्हें वो अमल बताऊं, नहीं, अला अदुल्लुका अला तिजारत, शौक रगबत दिलाने का अंदाज बता दीजिए क्या बिजनेस का दौर तिजारत। आदमी नौकरी करते करते सोचा छोड़ो कब तक गुलामी करेंगे, हम अपना बिजनेस शुरू करेंगे। इंसान के लिए कारोबार और तिजारत बड़ी खैर और बरकत की चीज समझी जाती है, इंसान की रगबत होती है। इसीलिए आपने इश्तियाक दिलाया, अला अदुल्लुका अला तिजारती, मैं तुम्हें एक तिजारत बताऊं, और बड़ी अजीम शान तिजारत है, फायदे ही फायदे, उसमें कभी नुकसान और खसारा है ही नहीं। मैंने कहा भला या रसूल अल्लाह, आप जरूर वो फायदेमंद तिजारत हमें बताएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सबसे बेहतरीन तिजारत, अजीम शान, जिसमें फायदे ही फायदे हैं, कभी नुकसान और खसारा नहीं है, वो ये है, सिल बैन الناس اذا تفاسدوا وقرب بينهم اذا تواعدوا। वो न माल और दौलत की तिजारत है, न जमीन और बागात की है, न जानवर और मवेशी की है, न सोने और चांदी की तिजारत। वो तिजारत ये है जिसमें कभी नुकसान नहीं, हमेशा फायदा ही रहेगा। दो हैं वो दो तिजारतें हैं अनस, इनको अपना लो फायदा ही फायदे में रहोगे। अल्लाह हम सबको भी अपनाने के तौफीक नसीब फरमाए। पहली चीज, सिल बैन الناس اذا تفاسدوا, जब लोगों में शैतान बदगुमानी पैदा करके दो भाइयों को लड़ा दे, दोनों में जंग जिदाल और फसाद पैदा कर दे, दो मुसलमान भाई आपस में लड़ जाएं, दोनों फसाद और कत्लोगारत में मशगूल हो गए, तो उन दोनों के दरमियान मुसालहत करा देना सबसे बड़ी तिजारत है। देखा आपने, इसको कोई तिजारत नहीं समझता। सिल बैन الناس اذا تفاسدوا, जब लोग आपस में लड़ पड़े, दो आदमियों में नाराजगी और बिगाड़ पैदा हो जाए तो क्या कर दो, तो सुलह करा दो। नंबर दो, وقرب بينهم اذا تواعدوا, कभी आदमी लड़ते तो नहीं लेकिन किसी बदगुमानी की बिना पर या किसी छोटी मोटी बात की बिना पर एक दूसरे से ताल्लुकात अपने खत्म हो जाते हैं, किनारा ये दोनों अलग हो जाते हैं। आने पर मैं दूसरी तिजारत है, वकर्रिब बैनहुम इदा तबादु, जब दोनों किसी बदगुमानी या शैतान के वसवसे की बिना पर दोनों में किनारा कशी हो जाए, दोनों दूर हो जाए, अलग थलग हो जाए, अलेक सलेक बंद हो गई, आना जाना बंद, गुफ्तगू खत्म, एक रास्ते से जा रहा है उसने देखा तो रास्ता ही छोड़ के किनारे को जाता है ताकि हम उसकी शक्ल न देखें या बातचीत न हो सके। आपने साथ में ऐसी दूरी दो भाइयों के दरमियान हो रही हो गई है, वकर्रिब बैनहुम, उन दोनों के दरमियान कुर्बत पैदा कर दो, दूर थे दोनों को करीब कर दो, ये सबसे बड़ी तिजारत है। और दूसरी रवायत क्या है, बड़ी प्यारी, अल्लाह अकबर, आने फरमाए, अला अदुल्लुका अला तिजारतिन युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलुहु, क्या मैं तुम्हें ऐसी तिजारत बताऊं
यह बात बताओ अला अदुल्लुकाला सदकतिन, क्या मैं तुम्हें एक ऐसा सदका ऐसी खैरात बताऊं कि युहिब्बुहल्लाहु व रसूलुहु, वो सदका अल्लाह को भी बहुत पसंद है और अल्लाह के रसूल को भी बड़ा महबूब और पसंदीदा सदका है। बताऊं? मैंने कहा बला या रसूल अल्लाह। आने फरमाया सिल बैनन नास इदा तफासदु व करिब बैनहुम इदा तबाअदु, दो भाइयों में अगर लड़ाई पैदा हो जाए तो उनके उनके अंदर मुसालहत करवा देना, और अगर उनके दरमियान दूरी हो गई हो तो उनको क्या कर देना, करीब कर देना। ये सबसे बेहतरीन अमल, सबसे बेहतरीन सदका और सबसे फायदेमंद और बड़ी तिजारत। अल्लाह ताला हमें भी ऐसा बनाए, अपने भाइयों के दरमियान मुसालहत करवाने वाले बने, दो भाइयों में दूरी हो गई तो उनको करीब करने वाले बने। अल्लाह ताला उस बदबख्ती से बचाए कि दो भाइयों के दरमियान जो अपनी चिंगुलखोरी बातचीत से क्या कर देते हैं, दूरी पैदा कर देते हैं। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया क्या मैं तुम लोगों को बताऊं कि सबसे बदतरीन बंदे और इंसान कौन है। सहाबा ने कहा बना या रसूल अल्लाह, तो आपने क्या इरशाद फरमाया अल-मस्साऊन बिन-नमीमा अल-मुफर्रिकून बैनल अहिब्बा, इस आसमान के नीचे और इस जमीन पर चलने वाले लोगों में सबसे बदतरीन मखलूक वो है, सबसे बदतरीन दर्जे के इंसानों है जिनसे अल्लाह ताला सबसे ज्यादा नफरत करता है। कौन? अल-मस्साऊन बिन-नमीमा, जो 24 घंटे लोगों में चिगुलखोरी करते हुए फिरते हैं। चिगुलखोरी समझते हैं ना, चिगुली चिगुली चिगुलखोरी करते हैं। अल-मुफर्रिकून बैनल अहिब्बा, और दो मोहब्बत करने वाले लोगों में चिगुलखोरी के जरिए फूट डाल करके दोनों को अलग अलग कर देते हैं, बदतरीन जुर्म है। सही बुखारी की रवायत आने पर ला यदखुलुल जन्नत कत्तातुन वला नम्माम, ऐ लोगो चिगुलखोरी करने वाला और अपने भाइयों की गीबत करने वाला इंसान ये जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अल्लाह ताला से दुआ करो हमें आपस में एक दूसरे से को मिलाने वाला, एक दूसरे की को जोड़ने वाला, एक दूसरे की दिलों में उल्फत मोहब्बत पैदा करने वाला बनाए और फूट डालने वाला बिगाड़ पैदा करने वाला ना बनाए। इस हदीस को जिन इमामों ने रवायत किया वो दो इमाम बड़े अहम हैं, नंबर एक इमाम तबरानी और नंबर दो इमाम बसार, ये दोनों बड़े बड़े मुहद्दिस हैं। इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ये बड़े आला दर्जे के आलिम हैं, मुहद्दिस हैं। कहा जाता है जब इनसे लोगों ने पूछा कि ए तबरानी इतना ज्यादा इल्म हदीस तुमने कहां से हासिल कर लिया, एक मजलिस में इतनी हजार हदीसें तुम सुना देते हो, पूरे पूरी सनद मतन इतनी हदीसें कहां से तुमको मालूम हो गई, इतना इल्म कहां से आया। तो बड़ी प्यारी बात कही, कहा कि भाई ये इल्म मुझे कहां से आया, अल्लाह ताला ने इतना इल्म मुझे कब दिया मालूम है। कहते मा निमतु इल्ला अलल बवारी सलासीन सना, इस इल्म के हासिल करने और इन हदीसों को याद करने में 30 साल ऐसे हमने सिर्फ किए हैं कि रात में कभी बिस्तर पर सोया नहीं मैंने। कितने साल भाई? 30 साल मैं बिस्तर पर नहीं सोया, हदीसें याद करता, हदीसें नोट करता, उनको पढ़ता। जब ज्यादा तकलीफ होती और नींद आती तो वही बोरिया जिस पर बैठ के लिखता था उसी पर लेट के कमर सीधी कर थोड़ी देर सो लेता, फिर उठ करके। कहते 30 साल मुसलसल मैंने इस तरह से रात गुजारी, कभी बिस्तर बजा करके आराम से नहीं सोया। अल्लाह ताला से दुआ करो हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। बाकी इंशाअल्लाह अगले हफ्ते अकूलु कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैह।